सिचुएशन कंट्रोल में ही है। मैं गांधीनगर से बाय कार मेहसाणा पहुंची हूँ और जो मेहसाणा में जो बारिश हुई है, पिछले 3 दिन में बारिश हुई है, 24 इंच बारिश हुई है। 3000 से ज़्यादा वृक्ष गिरे थे, तो सफाई करके रोड चालू कर दिया है। और जो बिजली का जो सप्लाई था वो 16 सब स्टेशन में पानी हुआ था, इसलिए बिजली बंद कर दी गई थी। और जो वृक्ष गिर पड़े वो भी तार पर पड़े थे, इसलिए बीच में भी जो तार था बिजली का वो भी कट गया है, तो वो नए डालना पड़ेगा। लेकिन आज जब मैं इधर आई हूँ तो 3 नगरपालिका में पानी का सप्लाई शुरू हो गया है और 300 से ज़्यादा गांव में बिजली का सप्लाई चालू हो गया है और कल शाम तक ये पूरा कामकाज पूरा हो जाएगा। इसके बाद जो खेतों में पानी भरा हुआ है, मैं मानती हूँ कि 2 दिन में वो पानी ज़मीन में चला जाएगा, तो बाद में हम सर्वे करेंगे और घर जो टूटे हुए हो अथवा तो डैमेज हुआ होगा तो वो भी सर्वे होगा और सर्वे के आधार पर राज्य सरकार के ओर से जो को मुआवजा देना पड़ेगा वो राज्य सरकार देगी और हमारे जो डिस्ट्रिक्ट अधिकारी हैं वो सब वो काम कर रहे हैं। मैम, आज भी कई ऐसे गांव हैं जहां पे संपर्क नहीं हो पाया है, एनडीआरएफ की टीम है, आर्मी उतार दी गई है। वो पालनपुर में है, बनासकांठा में है, जो मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट में ऐसा कुछ नहीं है। जो भारी बारिश हुई, एक और बारिश, दूसरी और राजस्थान में जो भारी बारिश हुई उसका पानी हमारे यहाँ आता है, थराद और सुई वगैरह स्थान पर आता है। और तीसरा जो पिछले 15 साल से कोई डैम भरा नहीं हुआ था वो आज ओवरफ्लो हो गया है, तो वो पानी भी वही विस्तार में आता है। तो 3 और से पानी आया इसमें, इसीलिए थोड़ी सी तकलीफ वहाँ के लोगों को हुआ है और इसीलिए एनडीआरएफ की टीम जो पुणे से वहाँ पहुँची है और वो लिफ्टिंग वगैरह कर रही है। फूड पैकेट वगैरह हम लोगों ने पहुँचाए और अभी शाम को भी वहाँ पहुँचेंगे, तो गांव में जहाँ तकलीफ है उसको भी फूड पैकेट वगैरह मिल जाएगा। जो सबस्टेशन बंद है वहाँ, क्योंकि ये बंद रखे गए हैं और इसमें पानी भी भरा हुआ है, वहाँ 40 से ज़्यादा टीम आज काम कर रही हैं और पिछले आगामी 2 दिन में हम ज़्यादा 10-15 टीम वहाँ पालनपुर में और बनासकांठा में भेज देंगे, जिसकी वजह से 2-3 दिन में ये बिजली का सप्लाई चालू हो जाएगा। और इसके बाद हम पानी का सप्लाई करेंगे और जहाँ पानी नहीं है लेकिन रोड चालू होगा तो वहाँ टैंकर से पानी पहुँचाएगा। मैम, मुआवजे का क्या ऐलान होगा और जो लोग वो हो गया है, जो अमरेली में जब बारिश आई थी उसी समय हम लोगों ने तय कर लिया है, वो ही वहाँ इफेक्ट होगी।